कटवाया ना क्यों भाई? अबे सच्ची हमारी दांत नीचे की जरूरत थी। ये ऐसा हो गया जो भी होता है। कोई आपके भाई कपड़े हैं दो, एक लोअर एक पैंट है और एक हुडी है, एक टी शर्ट है, एक स्वेटर है। रात के भाई साहब यहाँ पे 10:30 होने वाले। अभी मैं सुबह नहीं आया था तो यहाँ तो कितना काम हो गया है। थर्ड फ्लोर का रेत रो तो यहाँ तो भाई एडवेंचर हो गया है सुबह आपको दिखाने के लिए। नाइस बिल्डिंग खड़ी हो रही है गोपुरा और सुबह का टाइम है एंड चल पड़ा हूँ ड्यूटी। पीछे का मौसम इस तरह का कि धूप भी आने लगी है एंड ठंड बहुत है। अभी 6:50 हो रहे हैं। अब आप बोलोगे कि जल्दी क्यों जा रहे हैं आज? तो मैं पानी नहीं है तो नहाना था, अब जाके आगे नहाएंगे होटल में। होटल पहुंच गया मैं। आई थिंक गेस्ट चेकआउट हो चुका है 5:30 बजे का। इतना मतलब आना नहीं बनता था मेरा आज जल्दी आने का, बट वो ये फेस तो होना पड़ेगा। बट मैं आता हूँ मैं सुबह 7 बजे, अपना टाइम पक्का है। गेट तो बंद ही है बट फिर मैं सुसु करके आता हूँ, फिर करता हूँ लोगों। सुबह सुबह गर्म गर्म चाय मिल जाए मज़ा आ जाएगा। बट पहले मुंह हाथ धोते हैं एंड आटा वगैरह निकालते हैं पहले, फिर इससे जो अंदर लगाया होता है मेन चीज़ होती है निकालने बाहर। सुबह बंदा तो भी आ रहा है दूसरी बार जो निकालता है, बट थोड़ा मैं आज पहले आ गया हूँ तो मैं निकाल दूँगा, कोई बात नहीं है। पर मैं नीतीश तो कामों में अब माहिर हो गया है। फिर क्या करे शाका? जय श्री राम, जय हनुमान, जय माता। पूजा पाठ करो, अपना उदाहरण करो। तिलक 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 तिलक। जय हो। मेरे भाई छोटे ना सर। हाँ जी। वो मंदिर में मतलब चाय पानी लाने के लिए। हाँ। और ये भी पूछे तो दिया भाई ये जरा जो बंदे महीने का नहीं। हाँ। 3 तारीख को बैठा है। अच्छा। नवरात्रि में बैठे हूँ तो 9 नवरात्रि समझो 10 दशहरा 10-11 दिन के लिए। कौन सा मंदिर? मतलब गाँव में ही है तो मंदिर। वहाँ पैसे ले भाई? पैसे ले नहीं तो अब जैसे आपको वहाँ नहीं है काम करने के लिए। हाँ। जय माता दी दोस्तों, आज 7वां नवरात्रा है और मैंने पूजा वगैरह कर ली है और आप सभी भी पूजा वगैरह कर लें और माता का नाम लें। बट मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ आपको, क्योंकि इस मैसेज से बहुत से बंदे एक तो नेगेटिव होंगे एक तो पॉजिटिव होंगे।
जब नवरात्रि शुरू नहीं होते उससे पहले बहुत से बंदे ऐसा कर रहे थे कि हमने चिकन मटन मांस और अंडे जो भी है वो खा लेना और नवरात्रि में नहीं खाना। उसके बाद फिर से हमने मतलब एक दिन नवरात्रि फटाफट खत्म हुए एंड फिर से दनादन खाने की ट्राई कर दी सबने और ट्राई किया मतलब करते हैं बंदे। तो मैं आप सभी को एक चीज़ बोलूँ, माता ने भगवान ने कभी आपको ये तो नहीं बोला कि जब मेरे नवरात्रि होंगे आप ये चीज़ मत खाओ या ये चीज़ खाओ। आप कभी आपको कभी बोला? कभी नहीं बोला ना। आप ये चीज़ें शो ऑफ के लिए क्यों करती हो? देखो श्रद्धा होती है दिल से, दिमाग से नहीं होती। और आप इन दिनों में नहीं खाओगे या फिर खाओगे, माता आपको श्राप सुन देगी कि आपने मटन खा लिया मांस खा लिया नवरात्रों में, और माता आपको श्राप देगी कि आप कभी कुछ कर ना पाओ, ठीक है। या आप ना खाओगे तो माता आपको आशीर्वाद देगी कि आप वही बहुत करोड़पति बन जाओ। देखो श्रद्धा उसकी वजह से मैं बोल रहा हूँ। देखो अगर नहीं खाना है तो कभी खाओ ही मत, अगर खा रहे हो तो चलो एक होता है परहेज करना, बट शो ऑफ के लिए मत करो चीज़ें। देवी देवता बहुत मतलब अपने माता पिता से बड़े होते हैं, तो मैं वो भी बोलना चाहता हूँ पूजा पाठ करो, बस यही है। बाकी तो चलो मैंने अपनी सोच बताई आपको, आप अपनी बताना कमेंट सेक्शन में कि मैंने गलत बोला सही बोला। बाकी तो पूजा पाठ कर लिए। अब हमारी तो भाई होटल लाइन है, होटल में रहना उठना है, तो भाई ऐसा नहीं है कि हम खाते नहीं है। अब ऑर्डर आता तो भाई कभी कभी ऐसा होता है कि खाना पड़ता है, तो फिर अब हम ऐसा नहीं कर सकते कि बिना चेक किए बिना काटे कुटे ऑर्डर दे दे। ये तो भाई एक पॉसिबल सी बात नहीं है। मेरे को कमेंट आया था कि आप लोग खाते हो नहीं खाते हो। भाई होटल लाइन कुछ एक बंदे होते हैं, जैसे जो होटल लाइन में खासकर किचन में जो बंदा काम करता है होटल लाइन में, उसको चीज़ें खानी पड़ती है और चेक करनी पड़ती है। मेरे को जहाँ पे मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। बाकी तो चलो अपना दिल लो तो माफ तो भाई भगवान के पास है, ऐसा नहीं। हाँ जी, हाँ जी हो गया ब्लॉग पूरा, मसाला बन गया ज़्यादा। पंडित जी मैंने जो बात कही अभी सच सही मैंने कितना प्यारा नाम है। हम तो नेचुरली हंस रहे हैं, हमने तेरे को बोला तू ट्रोल किया तेरे को। अब तूने चीख मारी, अब तू दांत नीचे गिर गया, हमारी गलती है, हमने तो मजाक उठाया ना क्यों भाई। अबे सिर्फ चीख मारी दांत नीचे गिर गए इससे। मुझे तो पता क्या भैया ऐसी हुई है ना, मेरे को पता लगा भैया ऐसा हो गया तभी बनता है। कोई नहीं छोटे छोटे शहरों में बड़ी बात तो दिखती है। खाना खाओ, खाना खाओ। आपको दूसरी लाइटें तो बता दी कैसे लगाते हैं, इनको बताते कैसे लगते हैं। यह बाहर की लाइटें, जैसे ऊपर भाई साहब अभी लगा रहे हैं, आप खुद देख लो। जैसे पेज होते हैं उसको थोड़ा बेस वेट बनाना पड़ता है, बाकी तो कुछ नहीं है। यहाँ पे होता है पहले से कि यहाँ होता है पेज पहले से लगाया कि ऐसे। यहाँ तो बड़ा खतरा है, थोड़ी सी सीढ़ी और इस पर होगी, पैर स्लिप हो गया, बंदा कहाँ पे नीचे। जरा इमेजिन करो आप सभी। अब देखो इसका बेस लग गया है, तो अब बस नेट डाले नहीं आपने, नेट डाले नहीं। और अभी आ गया हम ऊपर, भाई साहब अभी लाइट लगा रहे हैं यहाँ पे, और नीचे हम हंस रहे थे बहुत। तो क्यों हंस रहे थे मेरे को भी याद, मतलब बात बता दूँ पूरी। तो भाई साहब अभी फ्रंट लगा रहे थे, उनको सीखा ही उन्होंने साइड में से सीख लगे मारने, तो उन्हें 2 दांत टूटे नहीं यहाँ से। तो वो नकली लगाए उन्हें, वो गिर नीचे। और मेरा ध्यान तो नहीं था, भाई साहब का ध्यान पूरा था, एक आंटी का ध्यान पूरा था, आंटी का आंटी और मेरा ध्यान नहीं था। तो जैसे वो गिरा इन्होंने देख लिया, इनको आ गई हंसी। भाई वो छोटी सी बात है यार, बंदे को हंसी आनी तो नॉर्मल सी बात है। और फिर भाई क्या ही बोले, वो ही सीन हो गया मजाक वाला ही कुछ देर।
अब हम इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकते हैं। एंड चलो अब कहते हैं लाइटें कैसे लगाते हैं पूरी की पूरी। चलो यहाँ पे चाबी निकालते हैं, यहाँ पुट करते हैं। चली कहाँ से चलनी? दुरा जी के बाहर। चल पड़ी। वो देखो, रुक जा, बंद करता हूँ, अभी बंदगी नहीं है। यहाँ पे ये लाइटें हमने खुद लगाई है, देख लो। मस्ती भरे मन की छोटी स्टोर किया था उस दिन साहब, यहाँ लाइट रख दी देखो सारी, पूरा स्टोर बन गया यहाँ पे टोटल A to Z। ये रखी मैंने यहाँ पे, अब करते हैं बंद इसको। स्पीड का सर यही हमारा जो है ये वाला ये लगाने में तो रुकेगा नहीं, सीधे महारानी पहुंचेगा। ये वाला हाँ ये तो लगा तो देखो हम बनाएगा कि और कहां जाता भागेगा। खिड़की होगी यहाँ पे, ये हमारे MD सर का मैम का रूम है ना। यहाँ तो वो पेंट पॉलिश हो रहा है, बढ़िया है, सारा हो गया ना। कितना टाइम लगना अब? बाथरूम कंप्लीट है। यहाँ कितना टाइम लगेगा? ये भी हो गया दीवार मेरे। ये निशान कैसे बैठे उधर करने ना अभी अलमारी। और सामने बने देखो होटल, उसका देखो लेंटर पड़ गया कल परसों का, टेरिस। ये अपनी पूरी सर बैठे हैं। ये